एक बार की बात है, एक हरे भरे जंगल में एक तोता रहता था। वह बहुत ही समझदार और होशियार था। जंगल के दूसरे पंछी अक्सर उसके पास सलाह लेने आते थे। एक दिन जंगल में एक शिकारी आया। उसने पेड़ पर जाल बिछाया और उसमें बहुत सारे दाने डाल दिए। जंगल के पंछी दोनों को देखकर लालच में आ गए। वे सब दाने खाने लगे और अचानक जाल में फंस गए। तोता यह सब देख रहा था। उसने दूर से ही समझ लिया था कि यह जाल है, इसीलिए वह पास नहीं गया। जाल में फंसे पंछी घबराने लगे और रोने लगे। तोते ने उन्हें समझाया, अगर तुम सब अलग अलग कोशिश करोगे तो निकल नहीं पाओगे, लेकिन अगर सब मिलकर एक साथ उड़ान भरो तो जाल भी तुम्हें रोक नहीं पाएगा। सभी पंछी ने तोते की बात मानी और एक साथ पंख फड़फड़ाए। कुछ ही देर में पूरा जाल टूट गया और सब पंछी सुरक्षित उड़ गए। सीख यह है कि एकता में ही ताकत होती है।